नमस्कार दोस्तों, नव हेल्थ चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज का हमारा रिव्यू सिरप टॉस-एक्स DMR को लेकर है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि टॉस-एक्स DMR में कौन कौन से इंग्रेडिएंट हैं और इसका उपयोग कब और किन किन कंडीशंस में किया जाता है। आपकी जानकारी के लिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह एबॉट ब्रांड का बना हुआ बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है, जिसका उपयोग सूखी खांसी व पुरानी से पुरानी खांसी के उपचार में किया जाता है। इसके अलावा यह जुकाम व नाक से पानी आना, एलर्जी आदि के उपचार में भी इसका यूज़ किया जाता है। कंपनी ने इसमें जिन इंग्रेडिएंट का यूज़ किया है वो है डेक्स्ट्रोमेथोल्फिन, हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg और क्लोरफेनिलमाइन मैलिएट 2 mg। अगर दोस्तों हम बात करेंगे इसके प्राइस की, तो यह सिरप केमिस्ट शॉप से आपको 72 की रेंज में आसानी से अवेलेबल हो जाती है। अगर बात करें हम इसके डोजेज की, तो जैसा कि बोतल के रैपर पर लिखा हुआ है, एज डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन, यानी कि फिजिशियन की देखरेख में इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि यह एंटी एलर्जिक कफ सिरप है। दोस्तों, अगर इस सिरप को लेने के बाद आपकी बॉडी में कंपन जैसी शिकायत फील होने लगे तो इस सिरप को तुरंत बंद कर दें और अपने नज़दीक या पर्सनली डॉक्टर की एक बार सलाह जरूर लें। इसके साथ ही इसका यूज़ करने के बाद बोतल को टाइटली बंद कर रखें और हो सके तो इसको घर में किसी भी नॉर्मली जगह पर रखें, ना कि रेफ्रिजरेटर के अंदर। इस सिरप की सबसे अच्छी बात यह है कि यह सिरप शुगर फ्री है और यह आपको कीवी फ्लेवर में अवेलेबल होती है। अगर मार्केट में जितने भी एंटी एलर्जिक कफ सिरप हैं उनको देखते हुए कफ सिरप काफ़ी किफ़ायता और सस्ता और अच्छा है, क्योंकि दोस्तों इस सिरप का यूज़ मैंने खुद किया है और इसका रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा मिला है। अगर आप भी अपनी किसी खांसी या एलर्जिक प्रॉब्लम से पीड़ित हैं तो इसका एक बार यूज़ ज़रूर करें। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और हो सके तो दोस्तों मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।